नमस्कार दोस्तों, आप सभी का द विक्टेडा पे स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं आईटीबीपी हेड कांस्टेबल कम्बेटेंट नेशनल के एग्जाम में कुछ चेंजेस आए हैं। जैसे कि रिटन के एग्जामिनेशन में कुछ चेंजेस आए हैं और टाइपिंग के एग्जामिनेशन में कुछ चेंजेस आए हैं। तो उन एग्जामिनेशन में जो चेंजेस आए हैं उसके बारे में मैं आपको बताने आया हूँ। पूरी संपूर्ण जानकारी दूंगा, कैसे कैसे चेंजेस हुआ है, प्रीवियस ईयर क्या था और इस बार क्या है, और मेरिट पे क्या फर्क पड़ेगा, क्योंकि मेरिट पे भी फर्क पड़ेगा। अगर चेंजेस कुछ होंगे एग्जामिनेशन में तो मेरिट पे तो फर्क पड़ेगा ही। तो क्या क्या फर्क पड़ सकता है, क्या क्या चीजें चेंजेस हुई हैं, सारी चीजें आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो को लास्ट तक देखना। चैनल पे नए हो तो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन, उसको प्रेस कर देना। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। तो चलते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे रिटन की। ठीक है, रिटन एग्जामिनेशन की बात करेंगे कि रिटन एग्जामिनेशन में क्या क्या चेंजेस हो गए। रिटन एग्जामिनेशन की देखिए, रिटन एग्जामिनेशन पे हम इसको दो भागों में बांट लेते हैं। पहले हम बात करेंगे कि जो प्रीवियस ईयर था, प्रीवियस ईयर जो पहले की बात कर लें, और अभी प्रेजेंट की बात कर लेते हैं। प्रेजेंट की देखिए, इसमें बात कर लेते हैं सबसे पहले हम कि प्रीवियस ईयर टाइम कितना मिला था आपको। टाइम की बात करें तो प्रीवियस ईयर आपको 3 आवर्स मिले थे, 3 आवर्स। और इस बार की बात करें तो इस बार इसको घटा के 2 आवर्स कर दिया गया। 2 घंटे एग्जामिनेशन होगा अब। तो पिछली बार की बातों में मत आइएगा, इस बार 3 घंटे का एग्जामिनेशन नहीं है, 2 घंटे एग्जामिनेशन है। अब बात कर लेते हैं सिलेबस की। सिलेबस तो सेम है, ठीक है, सिलेबस आपका सेम है, सिलेबस आपका सेम ही है, इधर भी है, सेम है, ठीक है, सेम सिलेबस में कोई चेंजेस नहीं आया है। नंबर भी आपका 100 नंबर का है, इधर भी 100 नंबर का है। अब चेंजेस और क्या आया है, चेंजेस और क्या आया है कि पहले पिछली बार क्या था, प्रीवियस ईयर आपका ऑफलाइन एग्जामिनेशन था, ऑफलाइन था, कोई ऑनलाइन नहीं था। मगर इस बार उन्होंने क्या चेंजेस किया, इस बार कर दिया उन्होंने ऑफलाइन या फिर सीबीटी। सीबीटी का मतलब आपको पता ही होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, ठीक है। अब इन दोनों में से एक वो ले सकते हैं। अभी उन्होंने कंफर्म नहीं किया है कि उन्होंने ये ऑफलाइन लेंगे कि सीबीटी लेंगे, कंप्यूटर पे टेस्ट लेंगे। तो इससे कहीं ना कहीं मेरिट में आपको फर्क दिखने वाला है। तो ये चीजें हो गई आपकी रिटर्न से रिलेटेड। रिटर्न में क्या क्या चेंजेस आ गए मैं मार्क कर देता हूं। पहले तो आपका 3 घंटे का पेपर जो था वो 2 घंटे का पेपर हो गया, और जो आपका ऑनलाइन एग्जामिनेशन था वो ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों हो सकता है, दोनों में से एक हो सकता है। तो ये मत सोचिएगा कि आपका ऑफलाइन ही एग्जामिनेशन होगा, आप प्रैक्टिस ना करें। तो आप ऑनलाइन भी प्रैक्टिस करिएगा, ऑनलाइन भी टेस्ट सीरीज जो होगी, और मैं टेस्ट सीरीज भी आपको प्रोवाइड करने वाला हूं, उसका भी लिंक आपको दूंगा। आप वहां से टेस्ट सीरीज बाई कर सकते हो, आप उसके बाद टेस्ट को दे सकते हो ऑनलाइन भी। तो ऑनलाइन भी टेस्ट देके देखना है, ऑफलाइन भी मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड करूंगा, आप पीडीएफ भी डाउनलोड करना और उसकी प्रैक्टिस करना। तो मैं सब कुछ आपको बताऊंगा। ये हो गई आपकी रिटर्न की। अब हम बात कर लेते हैं टाइपिंग की, कि टाइपिंग में क्या चेंजेस आए हैं। टाइपिंग की चेंजेस क्या है, बहुत महत्वपूर्ण चेंजेस हैं टाइपिंग में। टाइपिंग में महत्वपूर्ण चेंजेस ये है कि पहले जो टाइपिंग होती थी, इंग्लिश में तो कोई चेंजेस नहीं आया है। इंग्लिश की जो टाइपिंग थी वो सेम है, ठीक है, वो सेम है, कोई चेंजेस नहीं आया है। मगर चेंज आया है हिंदी की टाइपिंग में। हिंदी की टाइपिंग में चेंज ये आया है कि पिछली बार जो था उन्होंने क्या किया था, उन्होंने केवल मंगल फॉन्ट दिया था। उन्होंने बोला था कि केवल मंगल फॉन्ट में करना है। ये प्रीवियस ईयर की बता रहा हूं, ठीक है, मैं इसको मार्क कर देता हूं। ये हो गया आपका प्रीवियस ईयर। अगर प्रेजेंट की बात करें, जो आपका भी 2022 में एग्जामिनेशन होगा, 2022 की बात करें, इसको भी मैं 2022 लिख देता हूं। 2022 की बात करें तो इन्होंने ऐड क्या कर दिया है, इन्होंने ऐड कर दिया है मंगल फॉन्ट के साथ साथ आपको कृति देव भी दे दिया गया है। तो आपको जो सुटेबल लगे, आपको लगता है कि कृति देव आपके लिए अच्छी है तो आप कृति देव में टाइपिंग कर सकते हैं, मंगल अच्छी लगती है तो मंगल में कर सकते हैं, दोनों में से एक करना है, ठीक है। और टाइपिंग की भी बहुत सारे क्वेश्चन ये आ रहे थे कि लोग ये कह रहे थे कि सर दोनों टाइपिंग करनी है क्या, नहीं, ये और लिखा हुआ है, दोनों में से एक करनी है। आपको एक चूज करना है टाइपिंग के लिए। जब आपका टाइपिंग का एडमिट कार्ड आएगा तो वहां आपको चूज करना पड़ेगा कि आपको दोनों में से कौन सी टाइपिंग करनी है, ठीक है। अब बहुत से बच्चों का सवाल ये भी आ रहा था, सर फॉर्म फिल नहीं हो रहा। फॉर्म फिल इसलिए नहीं हो रहा क्योंकि सर्वर काफी लो हो गया, काफी लोग एक साथ फॉर्म भर रहे हैं, तो इसलिए सर्वर काफी लो हो गया। तो ये बहुत महत्वपूर्ण चेंजेस आए थे रिटेन में और टाइपिंग में। ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज थी, क्योंकि आप अगर प्रीवियस ईयर के हिसाब से चलते, आप 3 घंटे के हिसाब से प्रैक्टिस करते, और आप हिंदी की टाइपिंग में आप केवल मंगल में प्रैक्टिस करते, कुर्ती के बारे में ना सोचते। अगर आपको कुर्ती आती मगर आपको कुर्ती के चक्कर में ना पड़ के आप मंगल के चक्कर में पड़े रहते,
तो आपका नुकसान होता टाइम का, और यहाँ पर भी आपकी प्रैक्टिस में नुकसान होता। अब हम बात कर लेते हैं कि मेरिट में क्या फर्क पड़ेगा। देखिए मेरिट के फर्क बिल्कुल पड़ेगा। पिछले साल की बात करें हम, प्रीवियस ईयर जब हमारा 2019 में एग्जामिनेशन हुआ था, तो 2019 में 3 घंटे का पेपर था, ऑफलाइन पेपर था। ऑफलाइन पेपर में आपको पता है कि आप क्वेश्चन को स्किप कर सकते हो, जब मन चाहा कोई भी क्वेश्चन कर सकते हो, तो वहां सुविधा ज्यादा होती है, आसानी ज्यादा होती है। मगर सीबीटी की बात करें, अगर सीबीटी हो गया, अभी सीबीटी कंफर्म नहीं है, उन्होंने यहां बोला है कि ऑफलाइन या ऑनलाइन दोनों में से एक लेंगे। ऑनलाइन इसको लिख देता हूँ, सीबीटी बहुत लोगों को समझ नहीं आ रहा होगा, तो मैं इसको ऑनलाइन लिख देता हूँ, ऑफलाइन या ऑनलाइन। तो इसमें ये उन्होंने कह दिया है कि दोनों में से अभी एक ले सकते हैं, अभी वो कंफर्म नहीं है कि दोनों में से कौन सा लेंगे। तो इसमें फर्क ये आ जाएगा कि ऑनलाइन आपको पता है कि एक टाइम पे एक क्वेश्चन दिखता है, 2 घंटे का पेपर भी हो गया। बहुत से लोगों को कंप्यूटर चलाना नहीं आता, कंप्यूटर पे कैसे काम करते हैं, माउस कभी कभी हैंडल करना नहीं आता, तो इससे कहीं ना कहीं कट ऑफ पे बहुत अच्छा फर्क पड़ेगा, कट ऑफ पे फर्क पड़ सकता है। मगर अभी मैं ये नहीं कह सकता कि कट ऑफ या मेरिट लो चली जाएगी, क्योंकि ये डिपेंड करेगा कि आपका पेपर कैसा था। ठीक है, आपका पेपर कैसा आ रहा है। अगर पेपर इजी आ रहा है तो कट ऑफ जाहिर सी बात है हाई जाएगी, और पेपर हाई मतलब पेपर हार्ड आएगा तो कट ऑफ जाहिर सी बात है लो जाएगी। तो ये सारे चेंजेस हुए हैं, तो आप इन सब चीजों को देख लेना अच्छे से, दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना ताकि उनको भी पता चल जाए कि हाँ ऐसी ऐसी चीजें हो रही हैं, और वो अवेयर हो जाएं और सब चीजें करने लगे। तो आप भी बस परेशान मत होइएगा, मैं आपको और भी क्लासेस चलाऊंगा। सेटअप करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही थी, मैंने अभी आपके लिए ही बोर्ड वगैरह सारे अरेंज किए हैं, और भी माइक वगैरह भी अरेंज किए, क्योंकि वॉइस का भी काफी इशू आ रहा था। तो आपके लिए मैं जो हो सकेगा वो करूंगा, और आपको प्रीवियस ईयर सेट भी मिलेगा, क्वेश्चंस के सेट भी मिलेंगे, वो भी मैं पीडीएफ में भी कराऊंगा। ऑनलाइन भी मैं स्टार्ट करने वाला हूं कि ऑनलाइन टेस्ट भी आप दे सकते हो, तो सारी सुविधाएं मैं करवाऊंगा। दिल्ली पुलिस के लिए बारे में बताऊंगा, अभी तो ये केवल आईटीबीपी के बारे में बता रहा था मैं, ये आपको आईटीबीपी के बारे में बता रहा था, मगर दिल्ली पुलिस के सिलेबस को भी मैं बिल्कुल अच्छे से बताऊंगा। रीजनिंग वगैरह, रीजनिंग में कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो आपको समझ में नहीं आ रहे, वो सब चीजें भी मैं क्लियर करूंगा। तो वीडियो को समाप्त करते हैं, उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे हमेशा करता हूं, अगर चैनल पर नए हो तो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उसको प्रेस कर देना, क्योंकि इस चैनल पे आपको ऑथेंटिक जानकारी मिलेगी, टाइम टू टाइम अपडेट मिलता रहेगा। और एक बात और कि सब बोल रहे थे कि फिजिकल कब होगा, क्योंकि नोटिफिकेशन में अभी बताया नहीं गया है कि फिजिकल कब होगा। तो फिजिकल की जैसी मुझे जानकारी मिलेगी, जैसे विभाग से जानकारी मिलेगी कि हाँ इस समय फिजिकल की तैयारी हो रही है, यहाँ पर होगा फिजिकल, मैं आपको तुरंत कंफर्म करवा दूंगा। तुरंत आपको वीडियो के माध्यम से या टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाना आप हमारे, उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा टेलीग्राम का, मैं आपको तुरंत वहां अपडेट कर दे दूंगा। तो आपको चैनल से जुड़े रहना है, अपडेट अप टू डेट मिलती रहेगी, और क्लासेस भी आपको मिलती रहेगी। थोड़े बीच में सेटअप में प्रॉब्लम हुई थी, मगर सब ठीक हो जाता है, सब ठीक कर दिया मैंने, तो आपको लगातार वीडियो मिलती रहेगी। तो अभी के लिए लेते हैं अलविदा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच।